भैया शौक करो जी भाई। ये अपना भैया छोटा सा लॉट है 10 पीस का। सारे इलाहाबादी कबूतर हैं भैया, सारे जवान पट्टे हैं जी। बहुत ही अच्छा लॉट है। ये 10 पीस का लॉट है जी। इसमें मादीने ज़्यादा हैं भैया, सारे यंग पट्टे हैं जी। एक अपना कल चौचा पट्टा है संबल वाला, काली चौंच काले नाखून का। ये देखो भाई, शौक करो 10 पट्टे अपना। और इनर इलाहाबादी कबूतर है जी। छोटा सा लॉट है भैया, सारे बेहतरीन उड़ने वाले पट्टे हैं जी। पूरे कल्लू में 10 पीस है भाई, बिल्कुल यंग पट्टे इलाहाबादी और इनर। सारे टॉप क्लास पट्टे भैया।